एक दिन घर में बहुत से काम जमा हो जाते हैं। बटुक देखता है कि सभी लोग अपने अपने काम में व्यस्त हैं। वह समझता है कि घर के काम केवल एक व्यक्ति की जिम्मेदारी नहीं होते। बटुक झाड़ू लगाता है, बर्तन समेटता है और सबकी मदद करता है। उसे देखकर बच्चे भी आगे आते हैं। कोई पौधों में पानी देता है, कोई मेज साफ करता है। काम जल्दी पूरा हो जाता है और थकान भी कम लगती है। घर का माहौल खुशहाल बन जाता है। बटुक सबको समझाता है कि मिलकर काम करने से रिश्ते मजबूत होते हैं। सभी सीखते हैं कि रोज के कामों में हाथ बटाना सबकी जिम्मेदारी है। नैतिक, घर के काम मिलकर करना ही सच्ची जिम्मेदारी है।